हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं मेडी हिंदी टॉक में। आज बात करेंगे मैकबेरी पीडी सिरप के बारे में। मैकबेरी पीडी सिरप जो बलगम वाली सर्दी में आपका काम आता है। जो बच्चों का सर्दी जुकाम रहता है आप उसे दे सकते हैं। मैकबेरी पीडी में लिवोसॉल्बिटामोल, एम्ब्रोक्सोल और गुआफिनेसिन होता है। ये मैन्युफैक्चरिंग करती है मैक्लोइड द्वारा। इसका जो MRP है आप देख सकते हैं 97 रुपीज़ है। आप मैकबेरी पीडी को जिसका बलगम वाली सर्दी है उनमें आप इसे दे सकते हैं। आप 5 ml के डोजेस में आप दे सकते हैं। आसानी से हर एक मेडिकल में आपको मिल जाएगा। आप इसे बच्चों को दे, पर डॉक्टर का सलाह अनुसार ही दे। थैंक यू।